तुम भी YouTube शॉर्ट्स वीडियो बनाते हो और तुम्हें चाहिए वह सारे साउंड इफेक्ट और आइकन जो मैं अपने वीडियोस में यूज करता हूं। तुम इस वीडियो को एंड तक देखो, सारे प्रोसेस फॉलो करो। उससे पहले मेरे YouTube चैनल को सब्सक्राइब कर दो और लाइक कर दो। आपको ऐसी वीडियो मिलती रहेगी। मिक्सकिट वेबसाइट पर चले जाना, सर्च ऑप्शन पर क्लिक करना है, वहां पर साउंड सर्च करना है। साउंड आपको बहुत तरीके के साउंड इफेक्ट मिल जाएंगे। स्टेप्स 2, इमेज डाउनलोडर ऐप में चले जाना, सर्च बार क्लिक करना, कोई सी भी ऐप नेम सर्च करना, इमेज आपको मिल जाएगा। फिर उस पर क्लिक करना, फिर डाउनलोड क्लिक कर देना। यह सब ऐप प्ले स्टोर पर मिल जाएगा।